तो अभी जैसे हमें ये यहाँ पर रिमोट में कुछ कीज़ वगैरह दी हुई है, लॉक की है, अनलॉक की है, स्टार्ट करने की है और ये अलार्म की है। अभी जैसे लॉक की अगर मैं प्रेस करता हूँ तो अभी ये बाइक लॉक हो चुकी है। अब इसको जैसे अगर कोई छेड़ने की कोशिश भी करता है, लाइक तो ये इस तरह से साउंड करना स्टार्ट कर देगी। अब बात करते हैं इंजन स्टार्ट की। तो मैं इस बटन को 2 बार प्रेस करूँगा और बाइक हो गई है अभी स्टार्ट। तो इस तरह के जो है आपको इसके साथ फीचर्स मिल जाते हैं। अब इसको ऑफ़ कर देते हैं और इस फीचर को आप अपनी बाइक के अंदर किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं तो वो मैं आपको बताता हूँ। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, उसको मैं अराउंड 1 ईयर से अपनी बाइक के अंदर यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी यूज़फुल है ये। तो अभी मैं सबसे पहले तो आपको टैंक वगैरह या फेयरिंग वगैरह और सीट वगैरह निकाल देता हूँ, इसकी वायरिंग वगैरह बता देता हूँ। अगर आप इसको खुद से इंस्टॉल करना चाहें तो किस तरह से कर सकते हैं। हेलो गाइस, वेलकम बैक इन अदर वीडियो। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एंटी थेफ्ट अलार्म सिस्टम, जो कि यूनिवर्सल है। आप किसी भी बाइक के अंदर इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसमें आपको काफ़ी सारे फीचर मिल जाते हैं, जैसे आप इसको लॉक कर सकते हो और इसको ऑटो स्टार्ट कर सकते हो, इससे ही इंजन स्टार्ट हो जाएगा रिमोट से ही। और इसके अलावा और भी फीचर्स जैसे मिल जाते हैं, आपको इसको कोई चुरा नहीं सकता। इसमें मोशन सेंसर लगा होता है, जैसे बाइक को टच करेगा या फिर कुछ पेट्रोल वगैरह निकालने की कोशिश करेगा, कोई भी किसी तरह से आपकी बाइक को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा तो जो है अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा। इसमें मैंने एक एडवांस कह सकते हैं आप एक्स्ट्रा फीचर जो है ये करा है कि इसके साथ जनरली आपको एक साउंड स्पीकर मिलता है, जो कि अलग अलग ट्यून्स वगैरह जैसे कार वगैरह होती है उसमें होता है या वो मिलता है, पर वो मैंने हटा करके इसको डायरेक्टली कनेक्ट किया हुआ अपने हॉर्न से। तो इसमें क्या है वो भी मैं आपको बता दूंगा किस तरह से करना है आपको इसको कनेक्ट हॉर्न वगैरह से, जैसे कि कार्स वगैरह में होता है, पोलो वगैरह में। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं और आपको मैं बताता हूँ किस तरह से इंस्टॉल करना है इसको अपनी बाइक के अंदर। सो अभी सबसे पहले क्या करना है, साइड पैनल को निकालने की से अनलॉक करके साइड पैनल निकल गया। और रियर सीट निकालने के लिए यहाँ पर एक येलो कलर की वायर दी होगी, इसको जो है पुल करें। पुल करने के बाद में जो है रियर सीट आपकी निकल जाएगी। और उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप करना है, जो आगे की सीट दी हुई है इसको भी निकालना है। तो अभी आपको मैं बता दूं, यहाँ पर जो है इसका जो कंट्रोलर बॉक्स है यहाँ पर लगाया है वो मैंने एंटी थेफ्ट अलार्म का, और इसके साथ ये प्लग वगैरह आपको इसके साथ ही मिलेंगे। इसकी वायरिंग का मैं बताऊँगा। तो इसके लिए सबसे पहले टैंक जो है फ्यूल टैंक निकालने के लिए यहाँ पर एक बोल्ट दिया हुआ है, इसको निकालना है। इसके अलावा जो पाइप कार्बोरेटर में जाती है इसको डिस्कनेक्ट करना है और यहाँ से पेट्रोल को ऑफ़ कर देना है। और इसके अलावा एक प्लग दिया होगा ग्रीन कलर का, जो कि हमारे फ्यूल जो मीटर है वहाँ पर बताता है, उसका प्लग होगा। वो तीनों डिस्कनेक्ट करके आपको इस टैंक को बाहर निकाल लेना है। तो अभी मैं इसको टैंक को निकाल लेता हूँ। सबसे पहले अभी तो मैंने पेट्रोल ऑफ़ कर दिया और जो पेट्रोल की पाइप है कार्बोरेटर में जा रही है इसको डिस्कनेक्ट कर दिया। उसके बाद में यहाँ पर एक बोल्ट दिया होगा 12 नंबर के स्पैनर से इस बोल्ट को खोल लेना है। कि टैंक वगैरह खोल के मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ उसकी वायरिंग आपको प्रॉपर समझ में आ जाए, जिस तरह से आप अपनी पल्सर 180 150 टैंक खोल के मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि रीज़न ये है इसके पीछे, जो भी आपकी पल्सर 150 है या 180 है या 220 है तो उनमें ऑलमोस्ट जो है वायरिंग सेम ही होती है। तो आप अपनी बाइक के अंदर कर सकते हैं। ये जो बोल्ट है मैंने निकाल लिया। अब टैंक को इसे निकाल लेना है। तो अभी जो बाइक का टैंक वगैरह साइड पैनल फेयरिंग पूरी कम्प्लीटली निकाल चुका हूँ। अभी सिर्फ आपको वायरिंग के बारे में समझाना है। मार्केट से आप ख़रीद के लाएंगे। अलार्म सिस्टम यूनिवर्सल है, किसी भी बाइक में लगेगा।
वायरिंग आप सब अपनी बाइक के अलग अलग होती है, तो उसके अकॉर्डिंग देख लें। यहाँ पर अभी बात हो रही है पल्सर 180, यहाँ पर आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। पल्सर 180, 150 और 220 ऑलमोस्ट वायरिंग सेम होती है। तो इसके साथ में आपको कनेक्टर पिन दिए होंगे, एक तो ये वाला है, और ये जो रेड वायर दिया हुआ है ये पॉजिटिव का है। ये एक्चुअली इसके साथ में कनेक्टेड था पहले, बट ये मैंने अलग से इसमें फ्यूज़ लगा दिया। अब जो कनेक्ट आते हैं उनमें ऑलरेडी लगा हुआ आता है फ्यूज़ सिस्टम, तो इसमें आपको कोई इशू वाली बात होने नहीं वाली। तो इसकी जो ये रेड वाली फ्यूज़ वाली वायर है, ये मैंने बैटरी के पॉजिटिव पे कनेक्ट की हुई है, और ये जो बाकी का कनेक्टर पिन है, इसमें से सारी वायर ये बाहर आ चुकी हैं। इसमें से जो ब्लैक वायर है आप ये देख रहे हैं, ये ब्लैक वायर है। तो इस ब्लैक वायर को मैंने कनेक्ट किया हुआ नेगेटिव टर्मिनल से बैटरी से, जो कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो गए हैं, जो कि इसको पावर सप्लाई करेंगे। उसके बाद में एक ब्लू वायर दी होगी। ब्लू वायर को एक जो ये स्टार्टर होता है सेल्फ का हमारे इंजन का, उसका प्लग दिया हुआ। उसके जो रेड वाला है, आपको अभी मैं एक सेकेंड फोकस करके बताता हूँ। तो इन दोनों में से रेड वाली जो वायर है, इसमें इसको कनेक्ट कर देना है ब्लू वाली वायर को स्टार्टर बॉक्स के इसमें रेड में कनेक्ट कर देना है। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप जो करना है, यहाँ पर 2 येलो वायर दी होगी, जो कि इंडिकेटर के लिए दी होती है। जब भी कोई सायरन वगैरह बजता है तो उसके इसमें साथ में इंडिकेटर भी ब्लिंक होते हैं। 2 ब्लैक कलर की जो वायर है वो कनेक्ट की हुई है। ये ब्लैक वायर यहाँ से पूरी घूम करके जा रही है, और इसको जो हॉर्न है उसमें पॉजिटिव वाला ऑप्शन दिया होगा, वहाँ पर कनेक्ट किया हुआ, जिससे कि इंडिकेटर तो नहीं बल्कि जो हॉर्न है वो मतलब इसके साथ में चलते हैं। अगर इसके साथ जो साउंड सिस्टम आता है वो मैंने नहीं लगाया हुआ है, क्योंकि काफ़ी इरिटेटिंग लगता है हॉर्न। इट्स नॉर्मल और थोड़ा सा यूनिक भी है, और इसी के साथ में जो हेडलाइट में जो DRL वगैरह वो सब ब्लिंक होती है, तो ऐसा कोई इशू होने ही नहीं वाला। उसके अलावा अब नेक्स्ट बात करें इग्निशन के वायर की। इसी कनेक्टर पिन में एक रेड कलर की वायर दी हुई है, ये इग्निशन में जाएगी। अब ये यहाँ से पूरा निकाल के, ये रेड वायर यहाँ से ये पूरा घुमा करके जा रही है। जो यहाँ पर साइड में हैंडल के साइड में जो सारी वायरिंग वगैरह दी हुई है, इसमें आपको वाइट कलर का जो प्लग है कनेक्टर है, ये है हमारे इग्निशन का। इसमें 2 वायर दी होगी, तो इसमें से जो रेड वाला है, रेड और वाइट वाला दिया होगा। थोड़ा सा इस पर कलर लग रहा है इसलिए मैं बता नहीं पा रहा। जो रेड वाली वायर है उसमें आपको इसको कनेक्ट कर देना है, रेड वाली वायर को, जिससे कि इग्निशन से कनेक्ट हो जाएगा। अगर कोई लॉक लगा है वो, इस कंडीशन में भी कोई चाबी से इसको ऑन करता है या कोशिश करता है ऑन करने की, तब भी जो है अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा। और इसकी जो वायरिंग है काफ़ी सिंपल है, वो मैंने आपको ऑलमोस्ट सारी वायरिंग बता दी है। एक तो इग्निशन में जोड़ना है, एक स्टार्टर वाले में जोड़ना है ब्लू वाली, रेड वाली इग्निशन में, और जो दूसरी रेड है वो पॉजिटिव में और ब्लैक वाली नेगेटिव में। और जो एक येलो वाली 2 वायर है, या तो इंडिकेटर से आप जोड़ सकते हैं या फिर हॉर्न में सीधा पॉजिटिव वायर में पल्सर के। पर एक ध्यान में रखने वाली बात ये, जब भी आप हॉर्न के वायर से जोड़ें तो थोड़ा ध्यान में रखें, क्योंकि पहले मैंने जब इसमें R15 में लगवाया था तो मैंने हॉर्न से अटैच करा तो एकदम से धुआं वगैरह निकलने लग गया था। तो पहले ये चीज़ देख लेना कि कहीं ये प्रॉब्लम क्रिएट ना कर दे। ऑन करके देख लेना एक बार ज़रा सा टच करके, कि अगर नहीं प्रॉब्लम है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब क्योंकि पल्सर में तो ये इजीली काम कर रहा है, और बाइक के लिए मैं नहीं कह सकता, ये आपको खुद से देखना पड़ेगा, या फिर आप जिससे भी इंस्टॉल करवाओ। अगर आपको हॉर्न से कनेक्ट करवाना है तो एक बार देख लें कि वायरिंग कहीं जल नहीं जाए, कोई फ्यूज़ वगैरह नहीं उड़ जाए। बस सिर्फ इंडिकेटर वाले वायर का ध्यान रखना, बाकी सारी वायरिंग जो है नॉर्मल परफेक्ट है। और इसके साथ साथ अगर आपको इससे जो बाइक में ऑलरेडी हॉर्न गिवन है इसको कनेक्ट नहीं करना है, अगर मतलब आपको ये इशू होता है कि पॉजिटिव नेगेटिव कहीं बाइक की वायरिंग ख़राब ना हो जाए या कुछ नहीं हो जाए, तो उसके लिए एक ऑप्शन और भी है। आप मार्केट से एक्स्ट्रा हॉर्न परचेज़ करें, अपनी बाइक के अंदर उसको लगाएं, और ये जो इंडिकेटर वाली वायर से जो ब्लैक वायर कनेक्ट करी थी, फॉर एग्जांपल मैं अभी आपको दिखाता हूँ, मैंने इसके अंदर एक जो है हॉर्न और लगाया हुआ है इस जगह पर, तो आप इससे भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और कनेक्ट करके ये वही काम करेगा, बस आपकी वायरिंग को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि इससे जो है बाइक की वायरिंग कनेक्टेड है। अब ये तो बात ही अलग हो गई, इसमें 2 टर्मिनल होंगे, ब्लैक वाला एक पे लगा दें और जो दूसरा टर्मिनल है उसको ग्राउंड कर दें बाइक में कहीं भी, जो कि मैंने आपको ये देखा हो। यहाँ पर इसका जो बोल्ट है जिससे मैंने फिट किया हुआ है, इस पर इसको कनेक्ट किया हुआ है। काफ़ी इजी सिंपल सी
इंस्टॉलिंग है इसकी आप खुद भी कर सकते हैं। अगर आप खुद नहीं करना चाह रहे हैं या फिर तो आप अपने आसपास किसी भी मैकेनिक से इसको करवा सकते हैं। अभी जो वायरिंग मैं आपको बता चुका हूँ उस तरह से जो है आपको पल्सर 180, 150 या 220 में आप जो है इस तरह से एंटी थेफ्ट अलार्म इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी टैंक वगैरह पूरे पैनल वगैरह लगा देता हूँ, पूरी कंप्लीट पैक कर देता हूँ बाइक को। इस तरह से जो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। सो गाइस अभी पूरी फिटिंग हो चुकी है कैरिंग की भी, दोनों साइड पैनल और टैंक, फ्यूल टैंक, कनेक्शन वगैरह सब कंप्लीट है। पूरी फिटिंग आपको मैंने बता दी वायरिंग की। सिर्फ एक टाइम पे ज़्यादा ध्यान रखें, आप जब हॉर्न से वायर कनेक्ट करें इंडिकेटर वाला उस टाइम पे ध्यान रखें कहीं फ्यूज़ वगैरह वायरिंग को कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाए। इससे बेटर है आप एक्स्ट्रा कोई हॉर्न ख़रीद करके उससे कनेक्ट कर लें। अगर आप इससे नहीं तो अदरवाइज़ इसके साथ जो साउंड सिस्टम आता है आप उससे कनेक्ट कर सकते हैं। ये तो वो ऑप्शन है जिनको अगर वो पसंद नहीं आता और सिर्फ हॉर्न वगैरह वाला सिस्टम सही लगा है तो वो कर सकते हैं, सब अपने ऊपर डिपेंड है। तो अभी एक बार और आपको मैं बता देता हूँ, ये जो मैंने अभी एक्स्ट्रा हॉर्न लगाया हुआ है इसलिए मैंने अभी वायर उससे कनेक्ट कर दी है इसकी। तो लॉक करते ही अभी मैंने लॉक कर चुका हूँ। तो जैसे ही कोशिश करें अलार्म बजना ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा और इसको अनलॉक कर देते हैं। इसके बाद में इसको स्टार्ट करना हो तो स्टार्ट, एक सेकेंड फोकस में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। स्टार्ट करने के लिए जो यहाँ पर नीचे की तरफ ये बटन दिया होगा इसको 2 बार प्रेस करें और अभी जो है बाइक स्टार्ट हो चुकी है। आप देख सकते हैं इधर कोई इग्निशन में कोई की वगैरह नहीं लगी है और बाइक ऑन है। ऑफ़ करने के लिए जो लॉक बटन है, अनलॉक बटन है, अनलॉक बटन को 2 बार प्रेस करें ये। और इसके अलावा सिर्फ इंजन स्टार्ट नहीं करना और इग्निशन स्टार्ट करना है तो वापस इस बटन को 2 बार प्रेस करें। और एक चीज़ और अगर आपके माइंड में कहीं आ रही हो, अगर बाइक गियर में हो तो स्टार्ट कैसे होगी। अभी न्यूट्रल है इसलिए स्टार्ट हुई है, अभी ये गियर में है, अभी न्यूट्रल नहीं है, आप देख सकते हैं। इस कंडीशन में अगर आप स्टार्ट करते हैं तो बाइक स्टार्ट नहीं होगी, सिर्फ इग्निशन ऑन ऑफ होगा। ये ऑफ हो गया, ये ऑन हो गया, बाइक अभी स्टार्ट नहीं होगी क्योंकि गियर में बाइक है। तो अगर आपको ये जो सिस्टम है अपनी बाइक के अंदर इंस्टॉल करना है तो ये तो मैंने 1 साल पहले परचेज़ करा था। तो इसकी जो प्राइस मुझे पड़ी थी 600 रुपये में मुझे मिला था मार्केट से। अगर आप इसको ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हो तो मैं लिंक अपनी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ जाकर आप ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा आप कोई मार्केट से परचेज़ करना चाहते हैं तो वहाँ भी आपको मिल जाएगा ईज़िली। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।